के मौसम में लोग अपने सर्दी जुकाम और कफ की समस्या से बेहद परेशान नजर आते हैं। हालांकि सर्दियों के मौसम में किसी को सर्दी जुकाम हो जाए तो वह इस समस्या से जल्दी निजात नहीं पा पाता, साथ ही महंगी महंगी दवाइयों का सेवन करना शुरू कर देता है। लेकिन आपके घर के किचन में ऐसी बहुत सी औषधीय चीजें मौजूद होती हैं जो आपके सर्दी जुकाम की समस्या को मिनटों में दूर कर देती हैं। जी हाँ, आप इसके लिए प्याज का सेवन कर सकते हैं। प्याज में एंटीबैक्टीरियल के गुण भरपूर मात्रा में मौजूद होते हैं, साथ ही इसमें एंटीऑक्सीडेंट के तत्व भी मौजूद होते हैं जो आपकी सर्दी जुकाम की समस्या को मिनटों में दूर करने में काफी हद तक कारगर साबित होते हैं। लेकिन आपको प्याज को ऐसे खाने की बजाय सेहत के साथ खाना होगा, तभी आप सर्दी जुकाम से निजात पा सकते हैं। आइए जानते हैं इसके बारे में। जी हाँ, सबसे पहले आप लाल रंग के प्याज को लें और इसे स्लाइड्स की तरह टुकड़ों में काट लें और इसे अच्छे से शहद में डुबोकर रेफ्रिजरेटर में रात के समय रख दें और सुबह के समय आप इसको निकाल कर करीबन 1 घंटे के लिए बाहर रख दें। जब ये नॉर्मल हो जाए तब आप इसका सेवन कर लें। ऐसा करने से आप सर्दी जुकाम की समस्या से कुछ ही मिनटों में निजात पा लेते हैं, साथ ही काफी हद तक आप सेहतमंद भी बने रहते हैं और आप सर्दी से भी बचे रहते हैं। क्यूरन हेल्थ डेस्क से रानी की रिपोर्ट।